चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए जी, आज हम बनाने जा रहे हैं पुदीने और धनिए की चटनी, मिंट एंड कोरिएंडर चटनी। चलिए जी, इसके लिए इंग्रेडिएंट देख लेते हैं, हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। सबसे पहले हम इसमें ग्राइंडर जार में अपना पुदीना डालेंगे, धनिया पत्ता डालेंगे, कोरिएंडर, सॉल्ट, चिली पाउडर, लेमन जूस, ग्रीन चिलीज, अनारदाना पाउडर, वॉलनट, योगर्ट। और हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अब हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आपने इसको 4 से 5 मिनट देने हैं, बिकॉज हमने वॉलनट भी डाला, अदरवाइज वो मुंह में आएगा। इसको अच्छे से आपने ग्राइंड कर लेना है। चलिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। हमारी पुदीने की चटनी रेडी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।